चलिए दोस्तों, आज फिर हम लोग 5 करंट अफेयर्स को किसी न किसी ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। ठीक है, आज के पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, सरकार ने किस वर्ष तक वायु प्रदूषण को 20 से 30% तक कम करने का लक्ष्य रखा है? आंसर है 2024 तक। ठीक है, 2024 तक। कैसे याद रख सकते हैं? अब वायु प्रदूषण दो तरीके से याद रख सकते हैं ना, कि प्रदूषण क्या हो रहा है कि 24 घंटा हो रहा है तो 2024 में, और या फिर वायु की आवश्यकता हम लोगों को कितने देर है तो 24 घंटे है ना। तो लक्ष्य भी रखा गया है 2024। किस कार्यक्रम के तहत? तो राष्ट्रीय स्वच्छ कार्यक्रम। ठीक है दोस्तों, चलिए दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया है? आंसर है ताजिकिस्तान में। ठीक है, ताजिकिस्तान के कहां पर? तो दुशानबे उसकी कैपिटल है, वहां पर। ठीक है, कैसे याद रख सकते हैं? अब देखिए दोस्तों, हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन, हार्ट है ना, और हार्ट को आपको मजबूत रखने के लिए क्या करना होगा? तो ताजा खाना खाना होगा। क्या? ताजा है ना, ताजा और ताजी है ना, ताजी सब्जी खानी होगी। ठीक है ना, ताजी सब्जी खानी होगी। तो इससे क्या होगा? हार्ट है ना, इसको कोरिलेट करके आप इसको भी आसानी से याद रख सकते हो। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों ये जो भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूं ना, ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों ऐसे ही ट्रिकी करंट अफेयर्स के लिए अगर आप पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल बटन को भी क्लिक कर दें, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। और अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज शेयर भी कर दें इसे। ठीक है दोस्तों, चलिए तीसरे क्वेश्चन की ओर आते हैं दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है, ब्याज सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? ठीक है, आंसर है दोस्तों प्रोफेसर शरद पगारे, है ना। बहुत शानदार ट्रिक है। क्या आंसर है? प्रोफेसर शरद पगारे। ठीक है, अब दोस्तों हम लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि ब्याज, अभी ब्याज का काम क्या होता था? तो गाना गा रे, है ना, गाना गाने का काम होता था, गा रे। और देखिए मैंने उनके नाम में भी एक आ रहा है गा रे, है ना, गा रे, और ब्याज से गा रे, इसको कोरिलेट करके आसानी से याद कर सकते हैं, है ना। चलिए चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर आते हैं दोस्तों। चौथा नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल शाहीन 1A का सफल परीक्षण किया है? आंसर है पाकिस्तान। ठीक है दोस्तों, कैसे याद रखेंगे? शाहीन 1A, इतना तो पता चल गया नाम से कि कोई ना कोई मुस्लिम कंट्री ने किया होगा। अब कैसे याद रखेंगे? तो दोस्तों इसको याद करने के लिए आपको थोड़ा क्रिकेट में रुचि लेनी होगी। ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान के टीम में एक बॉलर है शाहीन अफरीदी, है ना, उसको कोरिलेट करके आप इसको भी याद कर सकते हैं। ठीक है ना दोस्तों, चलिए पांचवें नंबर क्वेश्चन की ओर आते हैं। पांचवें नंबर क्वेश्चन है, बाटा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? आंसर है कार्तिक आर्यन। ठीक है दोस्तों, अब इसको कैसे याद रखेंगे? अभी बाटा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर है। अभी बाटा में आप कोई चीज अगर लेने जाओगे तो इसका मतलब आप तो रईस होगे, है ना, तभी तो आप ब्रांड लेने जाओगे। और किससे जाओगे? तो कार से जाओगे, है ना। अब पैदल तो जाओगे नहीं ना, आप ब्रांड का कोई भी चीज लेने जा रहे हो तो कार से जाओगे, है ना। कार्तिक, है ना, कार, किससे जाओगे? कार से जाओगे। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।